ਰਹਿਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮੈਂ ਤੇ ਪੂਰਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਠੇਕੇ ਚੁੱਕਾ ਲਗਾ ਇੱਕ ਸਪ੍ਰਿੰਗ ਭਰਤੀ ਸਪ੍ਰਿੰਗ ਵਾਲੇ ਕੱਟੇ चल वेट मारना वेट चल चल बस बस हाँ पास गई मान भी हाथ ना कमा दिया चल मुझे ना ना बने कार्ड बनेगा काला क्या हाँ दुकान पे ये बात है चलो वीडियो बन रही है क्या ट्रैक्टर चलो हां समझ नहीं आई आगे होनी है और का बता ओ मियां कुछ मियां बगा वो करेगा इलेक्ट्रिशियन का काम है बाबा इलेक्ट्रिशियन को कोई आया उत्ते इलेक्ट्रिशियन दुकान है अभी 3 फुट है और हो रहा इलेक्ट्रिशियन का काम है ही अब नहीं आई भाई यार क्या हुआ क्या कर रहा नहीं बोला नहीं साफ कर काम दे ये अबे क्या कर रहा ऊपर पापा क्या बात होती है अच्छा जान दे यार थले जी हाथ बना कर लिया बाहर नहीं पिछन
सीधा देखो जरा।